इसलिए एरोप्लेन में बैठने से पहले एरोप्लेन मोड ऑन करना पड़ता है। क्योंकि देखो, जब एरोप्लेन हवा में उड़ता रहता है तो वो नीचे के कनेक्शन टावर या एयरपोर्ट से कनेक्ट रहता है, जिससे नीचे कनेक्शन वाले भैया पायलट को बताते रहते हैं कि भाई साहब एक बादल आ रहा है उसके ऊपर से निकल जाना, एक हेलीकॉप्टर आ रहा है उसके कट मार के निकल जाना। बेसिकली पायलट को गाइड करते रहते हैं। और अगर इस वक्त किसी ने अपना एरोप्लेन मोड ऑफ कर लिया तो उसका फोन आसपास के कनेक्शन टावर से कनेक्शन ढूंढेगा, और क्योंकि प्लेन बहुत तेजी से चल रहा है तो उसका मोबाइल कनेक्शन बहुत तेजी से ढूंढेगा। और अब जो मोबाइल कनेक्शन वाली वेव है ना, पायलट वाली वेव के बीच में दखल अंदाजी करेगी, जिससे पायलट को सिग्नल नहीं मिलेगा और प्लेन सीधा